वो आज ये किसकी गाय घर आई है। कितनी प्यारी घंटी बज रही है, कितनी प्यारी सी है घंटी। क्या है? क्या है? ये रोटी का टाइम है क्या? ये तो दूसरा काम कर ले, हम कहाँ अंदर जाएंगे रोटी लेने? बताओ बताओ तुम। इस टाइम आई हो, इस टाइम आई हो, अब भी कुट कुट गया है। नंदू आज आया ही नहीं। नंदू ये बैठा हुआ है, देखिए गाइस, इसलिए इन्होंने इतनी हिम्मत करी है। रुक जाओ, अच्छा कुछ ना कुछ लेके आते हैं खाने के लिए तुम्हारे। हाँ लो चलो उधर जाके खाओ। हाँ दे दे। यहाँ पौधे पे का काम चल रहा है, मैडम जी खा रही हैं अभी। कुड़ुर कुड़ुर कुड़ुर। भाई कारिस्तानी कर रहा है कुछ। अभी तक फिनिश नहीं किया है इन्होंने। क्या कुड़ुर कुड़ुर कर रही हो? कैसे खा रही है देखना। जाओ अब जाओ, खा लियो ना, अब जाओ। अब कुछ नहीं है उसमें, फिनिश। जुगाली करेगी अब बहुत देर तक। चले जाओ, जाओ पानी पी लो, जाओ जल्दी जाओ। हाँ जाओ पानी पी लो अब, जाओ। अब देखो भूखी इतनी कि पत्ते खाने लगी, खा लेने दो अब उसको। नंदू भी आ चुका है गुस्से में, वो देखो बैठा हुआ था, अब आने की तैयारी में है। वो तैयारी में तो ये जाने लगी डर के मारे। गाइस यहाँ काम चल रहा है, ये नंदू आ गया। नंदू जा, नंदू देख कितना खराब है। बाप रे पागल वागल है तू। मैं बैठी हूँ, मेरे ऊपर से आके बैठ यहाँ पे। यहाँ मैं बैठी थी, उसको इतना हक लगता है यहाँ पे, खुद ही आ गया। मैं कैसे ऊपर जाऊँ? ये नंदू ना आ कैसे यहाँ पे, मैं काम कर रही थी प्लांटेशन का, यहाँ पे आके ना बिल्कुल हक से खड़ा हो गया कि ना मेरी जगह हटो। बिल्कुल ये नहीं लगा कि कोई बैठा है तब उसको लग जाएगी। और नींद में है, बार बार आँख बंद कर रहा है। अब अंदर क्या देख रहे हो जब मैं बाहर ही हूँ? कैसे कौन ला के देगा तुमको खाना? अंदर जब जाने ही नहीं दोगे तुम तो खाना कौन ला के देगा? हम इतना नहीं तुमसे रिस्क लेते, तुम लाड़ लाड़ में से ऐसे करते हो तो भी हमें लग जाती है। हम नहीं जा रहे हैं। हाँ उधर मुँह करो, उधर मुँह करो पहले, तब जाएंगे अंदर। देखिएगा इसमें इतने से स्पेस से कैसे जाऊँ, मैं इतना रिस्क इसलिए नहीं लेती। ये क्या होता है, ऐसे ऐसे लाड़ लाड़ में ऐसे मुंडी करता है ऊपर की ओर, तो चोट लगने का डर लगता है। अब माँ देखो मैं कैसे धीरे से आ पाई यहाँ से, समझ गया कि ये अंदर नहीं जा रही हैं, तो खुद ही पीछे हो गया, थोड़ा सा मेरे लिए स्पेस बना दिया। जाओ उतर के जाओ, और वहाँ से जाओ पीछे से, यहाँ काम चल रहा है, रख दिया।